सदाबहार के पौधे को घना बनाने के लिए समय समय पर इसके ब्रांचेस को काट दिया कीजिए। इससे नए नए और ज्यादा ब्रांचेस निकलते हैं। कटे हुए ब्रांच के 4-5 पत्तों को छोड़कर बाकी पत्तियों को हटा दें और इसे कोकोपीट और मिट्टी के मिक्सचर में लगा दीजिए। इससे नया पौधा तैयार हो जाएगा। ऐसे तो बिना खाद के भी सदाबहार फूलों से भरा रहता है, लेकिन अगर आपके पौधे में फूल नहीं आ रहे हैं, तो आप कोई भी ऑर्गेनिक खाद जैसे वर्मी कंपोस्ट, गोबर की खाद या किचन वेस्ट कंपोस्ट डाल दीजिए। खाद डालने के बाद पौधों को हमेशा